महाकौशल में लगातार तेज बारिश के चलते जलस्तर में लगातार वृद्धि हो रही है। बारिश के कारण बरगी डैम के 21 गेट में से 17 गेट खोल दिए गए हैं। नर्मदा नदी का जलस्तर बढ़ने के कारण भेड़ाघाट, धुआंधार और सरस्वती घाट जलमग्न हो गया है। जैसे खड़े हैं, नर्मदा जी पूर जा रही है। कितने दिन से खड़े हो? ये दो दो दिन तो खड़े हो गए। और क्या? कहाँ से कहाँ जा रहे थे? जबलपुर से इंदौर। क्यों, कोई खाने पीने की व्यवस्था हो रही है यहाँ पे क्या कुछ? कुछ नहीं, कुछ व्यवस्था नहीं है। अपने सामान हो तो बनाओ, नहीं तो भूखे रहो। अच्छा, करीबन कितनी गाड़ियाँ खड़ी होंगी? होगी कम से कम 70-80 गाड़ी होगी। उज्जैन में रात के समय शीतला वेयर हाउस का गनमैन मुनीश यादव अपनी ड्यूटी कर